अहम हरे तो पादैक मूल दासानुदासो भवितास्मि भूयः। राधा मनः स्मरेता सुपतेर्गुणास्ते गुणीतवा कर्म करोतु कायः। न नाक पृष्ठं न च पारमेष्ठ्यं न सार्वभौमं न रसाधिपत्यं न योग सिद्धिर पुनर्भवं वा समंजसत्वा विरहय कांक्षे अजात पक्षा इव मातरम खगा स्तन्यं यथा वत्सतरा सुधारता प्रियं प्रियेव विशितं विषण्णा मनोरविंदाक्ष दृक्षते त्वां। बात कर रहे थे देवराज इंद्र से, अचानक इतनी तन्मयता हुई कि सामने भगवान श्री हरि विराजमान बात कर रहे थे। मुझे अर्थ धर्म काम मोक्ष ये सब नहीं चाहिए, मुझे स्वर्ग का रसातल का ये सब सुख नहीं, ये माया में है। और इंद्र हमारे भगवान इतने कृपालु हैं कि भक्त अर्थ काम संबंधी याचना भी करे तो नहीं पूरी करते, क्योंकि ये फंसाने वाली है। भगवान अपने भक्त को कभी फंसाने वाली, क्योंकि उनका ऐसा कृपा प्रसाद होता है अपने भक्तों पर, वो परम पद देते हैं, अपना प्रेम देते हैं, ये माया नहीं देते हैं। अचानक दृष्टि में सामने भगवान दिखाई दे रहे। भगवान को प्रत्यक्ष युद्ध क्षेत्र में सामने वज्र लिए हुए देवराज इंद्र हैं, पक्का पता है वज्र से। अब उसी समय भगवान में चित्तवृत्ति, सामने देखा श्री भगवान, हाथ जोड़ा और वृद्धासुर जी प्रार्थना करते हैं, प्रभु अहम हरे तो पादैक मूल दासानुदासो भवितास्मि भूयः। हे हरि, आप ऐसी कृपा कीजिए कि अनन्य भाव, अन्य भावों का त्याग हो जाए और आपके चरणों के आश्रित जो आपके दास हैं उनका मैं दास बन जाऊं। अब जो हमारा जन्म हो भवितास्मि भूयः, दुर्लभो अकिंचनो अगोचरो न्ययी, यो भगवत प्रसाद हो, मुझे वो भगवत प्रसाद मिले कि दुर्लभ जो आपके अकिंचन भक्त जन है उनकी दासता करने का मुझे सौभाग्य मिले। प्रभु ऐसी कृपा कीजिए कि पादैक मूल दासानुदासो भवितास्मि भूयः, जो आपके चरणों के अनन्य भक्त अकिंचन भक्त जन है उनके चरणों का दास बनने का मुझे सौभाग्य हो, क्योंकि अब तो मारा ही जाऊंगा। मेरा जो अगला जन्म हो, मैं नहीं कहता कि मुझे मोक्ष परम पद मिले, मेरा अगर मेरे कर्म के अनुसार अगला जन्म हो तो आपके दासों का दास बनने का सौभाग्य मिले। जो दुर्लभ हो अकिंचनो अगोचरो अन्यई, जो अन्य के लिए बहुत दुर्लभ है ऐसे भगवत प्रेमी महात्मा जन, तो उनका मुझे दास बनने का सौभाग्य मिले। हे हरि, हे मेरे प्राण वल्लभ, मेरा मन आपके मंगलमय गुणों के स्मरण में डूबा रहे, ऐसी कृपा कर। मना स्मरे दास पतेर गुणास्ते गृणीत वाक् कर्म करोत काया, मेरा मन आपके स्मरण में, मना स्मरेता, ये बहुत बड़ी वस्तु है, बस यही है सबसे बड़ी सिद्धि। भगवान के दासों का दासत्व और मन निरंतर प्रभु का स्मरण और गृणीत वाक् गुणास्ते, भगवान के गुणों का गायन वाणी से, और शरीर कर्म करो तो काया, आपके लिए कर्म करे, आपकी सेवा के लिए, सब कुछ हो गया। अकिंचन भगवत प्रेमी महात्माओं का दासत्व, मन से सदैव आपका स्मरण, वाणी आपके गुणों का गायन करे और शरीर से आपके लिए कर्म हो, आपकी प्रसन्नता के लिए कर्म हो। हे सर्व सौभाग्य निधे मेरे प्रीतम, आपको छोड़कर न नाक पृष्ठम न च पारमेष्ठ्यम न सार्वभौमम न रसाधिपत्यम न योग सिद्धि पुनर्भवम वा समंजसत्वा विरहय आकांक्षे। प्रभु, मैं आपको छोड़कर नाक पृष्ठ
स्वर्ग, पारमेष्ठी पद, ब्रह्मलोक, सार्वभौमम, भूमंडल का साम्राज्य, रसाधिपत्यम, रसातल का एक छत्र राज्य, न योग सिद्धि न पुनर्भवम वा, न योग की सिद्धियां न मोक्ष, मुझे कुछ नहीं चाहिए, आप चाहिए। आपके सिवा न स्वर्ग का राज्य, न ब्रह्मलोक का, न भूमंडल का, न रसातल का, न योग की सिद्धियां, न मोक्ष, मुझे नहीं चाहिए प्रभु। विरही आकांक्षे, आपके लिए मैं तड़पूं, ये प्रदान कर दो। तो आप विरही आकांक्षे, आपके लिए मैं तड़पूं, विकल हो जाऊं, आपके लिए रोऊं, आपकी लालसा में तड़पूं, विरही आकांक्षे। अजात पक्षायु मातरम खगा, जैसे पंखहीन पक्षी का बच्चा अपने घोंसले में बैठा हुआ केवल मां का चिंतन करता हुआ मां की बाट जोता है, ऐसे मैं आपकी केवल अजात पक्षा, अभी वो उड़ नहीं सकता, उसका केवल आश्रय मां ही है, ऐसे मैं आपके आश्रित हो जाऊं, ऐसे आश्रित हो जाऊं। अजात पक्षायु मातरम खगा, स्तन्यम यथा वत्सला सुधारता, जैसे अभी छोटा बछड़ा जो घास नहीं चलता, केवल अपनी मां की दूध पीने पे ही वो जैसे आतुर रहता है, जैसे पंखहीन पक्षी का बच्चा घोंसले में बैठा अपनी मां की बात जोता है, जैसे छोटा नवजात बछड़ा अपनी मां की का ही चिंतन करता है, उसके दूध पीने वाला बछड़ा के, क्योंकि अन्य आश्रय उसका नहीं है, आतुर रहता है कब आवे मेरी मां, कब मैं दुग्ध पान करूं, वो आतुर रहता है कब मेरी मां आवे अपनी चोट से दाना। ऐसे मैं केवल आपके आश्रित, और प्रियम प्रियेव विशुतम विषण्णा मनोरविंदाक्ष दिदीक्षते त्वाम, जैसे परदेश गई हुई अपने पति का पतिव्रता चिंतन करती है, अब इस समय कहां होंगे, कैसे होंगे, वो कैसी बात करते, कैसे हंसते, उन्हीं के विषय में केवल चिंतन और मिलन की प्रबल उत्कंठा। हे अरविंदाक्ष, हे कमल नयन, मेरा मन आपके दर्शन के लिए ऐसे ही छटपटाए, ऐसे ही व्याकुल हो